व्हाट इज हार्ट साउंड? एक बच्चे ने हाथ खड़ा करके पूरी क्लास को बता देना ताकि हम सबका कॉन्सेप्ट क्लियर हो। खुद ही बता दो, हाथ खड़ा हो गया, बस खुद ही बता दो, खड़े हो जिसे बता दो। जी बता दिया मैंने, नहीं सुना या बताया नहीं किसी? मैंने कहा शायद डिस्कस हो भी गया है, बिल्कुल इजी हो गया है, रिलैक्स हो गया सारा कुछ। व्हाट इज हार्ट साउंड? एनीवन डिफाइन? बस फर्स्ट ईयर में और अगली आने वाली क्लासों में यही फर्क है। फर्स्ट ईयर में खुद से बातें हो रही होती हैं, अपने आप से अपनी सोच खुद ही से डिस्कस हो रही होती है। व्हाट इज हार्ट साउंड? वो लब भी हिलते नजर आएंगे, फेशियल एक्सप्रेशन भी साथ दे रहे होंगे, लेकिन साउंड नहीं आ रही। हार्ट साउंड ऑलवेज अपीयर्स ड्यू टू क्लोजर ऑफ वॉल। पहली लॉजिक, तो हार्ट साउंड कितनी होती? अब ये सुन लो गौर से, आज के बाद जब भी हार्ट साउंड आपने बतानी है फिजियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल हार्ट साउंड, मतलब नॉर्मल और एबनॉर्मल। जो नॉर्मल हार्ट साउंड है वो फर्स्ट टू ही होती है, थर्ड वन भी नॉर्मल हो सकती है। टोटल 4 हार्ट साउंड अब तक हुई हैं, डिटेक्ट हुई हैं। हो सकता है आप लोग 5th कर लो, माशाल्लाह काफी क्रिएटिव हो। तो अभी तक तो नहीं हुई, नहीं मैं मजाक नहीं कर रहा, बाकी आप लोग से है 5th है, सॉरी 4th भी नहीं पिक होती, आप लोग 5th कर सकते हैं। फर्स्ट सेकंड नॉर्मल, थर्ड भी कुछ केसेस में नॉर्मल, कुछ केसेस में एबनॉर्मल, फोर्थ इज ऑलवेज एबनॉर्मल। ये लॉजिक याद रखो। फर्स्ट सेकंड ऑलवेज नॉर्मल, थर्ड में दोनों केसेस हैं, कुछ केसेस में नॉर्मल है, कुछ में क्या है? एबनॉर्मल। फोर्थ क्या है? अगर आ रही है तो इसका मतलब है देयर इज अ पैथोलॉजी ऑफ अ वॉल। पहली बात क्लियर कर। अगली बात, फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड आती है ड्यू टू क्लोजर ऑफ वॉल। फर्स्ट कब आती है? ऊपर वाले वॉल कौन से हैं? माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड। इनके क्लोजर से जो आ रही है वो कौन सी है? फर्स्ट हार्ट साउंड S1। और जो एओर्टिक और पल्मोनरी के क्लोजर से आ रही है वो कौन सी है? S2। पहले तो क्लियर करिए, यहां पे एओर्टिक वॉल्व कब बंद किया था? जब इजेक्शन से आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन में गए थे। तो यहां पे कहीं पे वैसे लेबल कर लेते हैं, अभी मैं वो नहीं ले रहा वैल्यूज, बस कहीं पे भी एओर्टिक वॉल क्लोजेस। कौन सी हार्ट साउंड है? S2, नीचे वाला है ये। तो मैं ये ड्रॉ कर रहा हूं, इधर गौर से देखना है, यहाँ ड्रॉ कर रहा हूं। हार्ट साउंड जब बनाते हैं ना वो कैसे रफ ही होता है, बस S2। तो माइट्रल वॉल्व कब क्लोज हुआ पूरे कार्डियक साइकिल में? यहां पे था, अभी हमने ट्राइकस्पिड भी यहां पे क्लोज किया, तो माइट्रल वॉल्व क्लोज। अच्छा मैं यहां लिख सकता हूं, यहां पे एक ही बात है ना, वहां लिख दो यहां लिख दो, तो यहां लिख देता हूं माइट्रल वॉल्व क्लोजेस। तो फर्स्ट हार्ट साउंड हम स्टार्ट में ड्रॉ कर लेते हैं, जो हमने एंड पे जाके करेंगे, तो फर्स्ट पहले आती है, तो उस लॉजिक से बता रहा। तो लो जी, ये फर्स्ट हार्ट साउंड। इसके दौरान क्या करना है? कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ बस प्लेन लाइन लगा देनी। ये फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड। और इसके बाद चलते जाओ, दोबारा फर्स्ट कब आनी है बताओ? यहां। अच्छा यहां पे ना कुछ लोगों को ये लग रहा होगा यार बड़ा टाइम लगता है सेकंड और फर्स्ट हार्ट साउंड के दरमियान, इतनी लंबी लाइन खींचनी। ये बोर्ड बहुत बड़ा है और मुझे एक्सप्लेन करने के लिए लाइंस बड़ी बड़ी ड्रॉ करनी पड़ेंगी। इट टेक्स ओनली वेरी फ्यू मिली सेकेंड्स इस दौरान। ये जब आप सुनते हो तो लब डब ऐसे साउंड फटाफट आ रही होती, तो ड्रॉ करने के लिए आपको लग रहा है कि 5 सेकंड तो लग गए फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड के दरमियान जाने में, नहीं इतना टाइम नहीं लगता। अब मैं थर्ड हार्ट साउंड ड्रॉ कर रहा हूं, आपने मुझे बताना है इसकी लॉजिक क्या होगी। थर्ड हार्ट साउंड, लोकेशन मैंने ड्रॉ किया, लॉजिक आपने बताना। एक बात तो कंफर्म कर लो, क्या थर्ड हार्ट साउंड क्लोजर ऑफ वॉल की वजह से है? क्योंकि आपको पता है ये किसमें आ रही है? डायस्टली। और डायस्टली के दौरान तो वॉल क्लोज नहीं है। तो एक बात तो कंफर्म हो गई कि फर्स्ट एंड सेकंड अपीयर्स बिकॉज ऑफ क्लोजर ऑफ वॉल, बट थर्ड डज नॉट अपीयर बिकॉज ऑफ क्लोजर ऑफ वॉल। तो थर्ड आ कब रही है? रैपिड और स्लो फिलिंग के दरमियान पे। ऐसे ही रैपिड और स्लो फिलिंग के दरमियान। मैंने क्या बोला था अभी? थर्ड कुछ केसेस में नॉर्मल है, कुछ में एबनॉर्मल। अच्छा मैं आपको केसेस बताता हूं, आप लॉजिकली साथ फिट करनी है। अगर बच्चों में आ रही है
तो नॉर्मल है। अगर मुझ में या आप में एडल्ट्स में आ रही है तो एबनॉर्मल है। अब मैं आपको इसकी रीजन बता दूं, थर्ड हार्ट साउंड आती कब है? थर्ड हार्ट साउंड आती है जब ब्लड सडन, देखो रैपिड फिलिंग में क्या हो रहा है, एकदम ब्लड रश होके आ रहा है एट्रिया से वेंट्रिकल में, हो रहा है कि नहीं? एट्रिया से वेंट्रिकल में रश होके ब्लड आ रहा है, तो वो रशिंग ऑफ ब्लड की वजह से जब वो वॉल को टच करता है वेंट्रिकल को, इतना ज्यादा ब्लड 60 to 70% आना है इसमें, तो इतना ज्यादा ब्लड जब इकट्ठा होकर उसकी वॉल को लगता है तो देयर आर चांसेस के साउंड आ सकती है, लेकिन ओनली इन चिल्ड्रन, ओनली इन चिल्ड्रन। बेटे उसकी वजह है क्योंकि चिल्ड्रन में हार्ट रेट ज्यादा होता है नॉर्मल। हमारा हार्ट रेट नॉर्मल कितना है? 72 नॉर्मल, एवरी ले लो 60 to 100, बच्चों का एवरेज ये होता है 120 to 150, 110 to 150, ये नॉर्मल है चिल्ड्रन, ये उनका नॉर्मल हार्ट रेट है। बच्चे में अगर 100 आ रहे हैं तो उसका हार्ट रेट कम है। तो अब जस्ट इमेजिन करो कि उसका हार्ट इतनी जल्दी है ना, 120 का मतलब है बहुत जल्दी, जोर लगा के जल्दी कर रहा है कॉन्ट्रैक्ट, तो वो चांसेस है वो जो ब्लड रश करके लग रहा है ना आके, उसकी साउंड भी आएगी। वो इतनी जोर के आके लगेगा, बार बार इतने प्रेशर से आके लगेगा, इतनी जल्दी कॉन्ट्रैक्शन हो रही है कि वो रशिंग की साउंड आ सकती है। तो एक बच्चे के अंदर थर्ड हार्ट साउंड आ सकती है। अच्छा, इसको अप्रिशिएट करना बहुत मुश्किल है। मैंने बहुत बड़े बड़े कार्डियोलॉजिस्ट के साथ भी काम किया हुआ है और बहुत हार्डली कोई एक्सपीरियंस कार्डियोलॉजिस्ट अप्रिशिएट कर सकता है बच्चे में स्टेप रख के कि हाँ थर्ड हार्ट साउंड। मतलब एक तो ना उसको खुद सुनाई दे और एक वो दूसरों को पढ़ाए कि ये देखो थर्ड हार्ट साउंड आ रही है, डिफरेंट बात है। खुद शायद अप्रिशिएट कर सके, लेकिन किसी को देंगे तो कहेगा सर मैं फर्स्ट सेकंड ही अप्रिशिएट कर सकती हूँ, कर सकता हूँ, थर्ड मुझे नहीं हो रही। तो बहुत मुश्किल काम है, लेकिन माइट भी अपने जहन में रखना। पीड्स वार्ड में जब जाना तो ये जहन में रखना कि स्टेप के साथ शायद थर्ड हार्ट साउंड नॉर्मल बच्चे में नॉर्मल, अगर उसको कार्डियक इशू है फिर नहीं। और फोर्थ हार्ट साउंड यहां पे अपेयर होती है, ये वो फेज, सॉरी स्लो फिलिंग और एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन वाला पीरियड, ये टोटली एबनॉर्मल। ये बिल्कुल, ये देखो किस में आ रही है, ये देखो किस में आ रही है, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन में। ये पता कब आती है? जब खुदा ना खास्ता ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल से वापस एट्रियम में बैक फ्लो हो जाए थोड़ी देर के। कब आती है फोर्थ हार्ट साउंड? When there is backflow of few amount of blood from the left ventricle back into the left atrium, जो कि totally abnormal। ये ना बच्चे में फोल्डिंग है ना बड़े में फोल्डिंग, क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड की डायरेक्शन किस तरफ होनी चाहिए? एओर्टा। अगर लेफ्ट एट्रियम में आ रहे तो मसला। तो फोर्थ हार्ट साउंड इज ऑलवेज एबनॉर्मल।